साथियों, माँ ने आज मेरे लिए चाचा की मकई चोरी की, क्योंकि आज मैं अपने दोस्त की बर्थडे पार्टी में जाने वाली होती हूँ। लेकिन जब मुझे याद आया कि मेरे पास तो फैंसी कोई ड्रेस ही नहीं है, फिर मैं माँ से ड्रेस को लेकर झगड़ने लगती हूँ। मुझे झगड़ता देख माँ को बहुत बुरा लगता है और कहती है, तू चिंता मत कर, मैं तेरी इसी पुरानी ड्रेस को ही इतनी फैंसी ड्रेस बना दूंगी जिसे देखकर सभी लोग दांतों तले उंगली दबाएंगे, क्योंकि उन्होंने ऐसी ड्रेस आज तक कहीं नहीं देखी होगी। और फिर सभी लोग तेरी ड्रेस देखकर तेरे पीछे मक्खी की तरह लिपट जाएंगे। अब ड्रेस कंप्लीट होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटे, मैं तुझे शराब देती हूँ, तू इस साल माला माल हो जाएगा। लेकिन उसके लिए तुझे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और कमेंट में जय माता दी लिखना होगा। अब ड्रेस बनकर कंप्लीट है।